ଏଇଠୁ କେତେ ବାଟ? 15-17 କିଲୋମିଟର। ଲେଖା ହେଇଥିବ ବାବା ଗିରିଶ୍ୱର ମନ୍ଦିର 13 କିଲୋମିଟର କଣ? ଲାଗୁଛି ଆମେ ଥରେ ଆସିଥିଲେ। ମୁଁ ତ ଆସିନି, ତମେ ଯଦି ଆଉ କାହା ସହିତ ଆଇଥିବ। ଆମେ ଆସିନେ ବାପା ଆଇଥିବେ। ବାପା ଆମେ ଆସିନଥିବୁ ଆମର। ତମେ କୋଉଠି ଡ୍ୟୁଟି ଆସିଥିବ ନା? ହେ ଡ୍ୟୁଟିରେ କୁଆଡେ ଆସିବ କହିଲ? ମଲା ଇଏ ପିଏମ୍ ଡ୍ୟୁଟି, ପିସିଏମ୍ ଡ୍ୟୁଟି ଏମିତି କ'ଣ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଆସୁ। ଇଏ ବଢିଆ ରାସ୍ତା ପୁରା ଚାରିଗଡି ଗ୍ରୀନେରୀ ହିଁ ଗ୍ରୀନେରୀ, ସବୁଜ ସବୁଜ ରେଡି। କେତେ କିଲୋମିଟର? ଆଉ 5 କିଲୋମିଟର ଲେଖା 9 କିଲୋମିଟର 8 କିଲୋମିଟର। ହାତୀ ସାବଧାନ, ହାତୀ ଚଲା ପଥ।
ଦିନ ପୂର୍ବରୁ ପୁରା ବନ୍ଦ ହବ। ଆଜି କେତେ କେଜି କଣ 12 ହେଇଗଲାଣି? ଆଜି 13 14 15 ଦିନ ବନ୍ଦ ହବନି 16 ରିଲେସନ ଯୋଉ ଗୁରା। ନାଇଁ ଏଠି ଟୋଟାଲି ହେଲେ ଇଏ ନେଟୱାର୍କ ନାହିଁ, ଭୋଡାଫୋନ ନେଟୱାର୍କ ନାହିଁ। କେତେ କିଲୋମିଟର ଆଉ ରହିଲା? ଆଉ 6 तो आम बर्तमान आसी खुलुड़ी शिव मंदिर या वाटरफॉल ये पहुँची जाइछु। यहाँ हूँ एंट्री गेट, पूरा ग्रीनरी पहाड़ मझीरे पूरा देखंतु केते सुंदर जगह। सुंदर जगह। आम गाड़ीटा सेठी अच्छी। ये पानीटा ऊपर से जो वाटरफॉल अच्छे ऊपर से पानीटा आस्ते आस्ते तल को फ्लो करपटे। चलते आम आस्ते आस्ते ऊपर को जावा आपन को देखेबी ऊपर वाटरफॉल केमती अच्छे और शिव मंदिर भी अच्छे। गोटे शिव मंदिर अच्छी दुईटा आपन को देखा तो चलते। ये मम्मी आगे रे जाऊची। मम्मी जगह केमती लगुच? मम्मी केमती लगुच कह? हाँ कहूनु ना कि जगह केमती लगुच कह? हेटी जुलू आसीगला। तो आम आसिक बर्तमान मंदिर पाखे पहुँची गलु। आपण को पानी साउंड भी पूरा क्लियर शुणी पारे। हाँ एपटे आपणकर मंदिर रही जाऊँ। हाँ चल आम मंदिर रे पहुँची गलु किंतु बर्तमान मंदिर एक्चुअली बंद अच्छी। धुआ तो देखंतु एटा खुलुड़ी वाटरफॉल आपण आगे साउंड पूरा क्लियर आपण शुणी पार्थिबे साउंड देखंतु। भाया जल्दी तो मोर गोटे उठा ए यार भैया केते पानी देखु तो केते पानी रे उठे जाले केते पानी। अरे अरे सुना क्या लागुची तो भलो
बाबा हेटी की वाला देखा वीडियो करता बाबा बाबा हेटी की जावा वीडियो करिया देखिले एठी की देखिले से तो हेपड़ को एटा को ना जा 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 मु मार मार पहले पानी में बुलबुल है जी पहरनु तो पेंट दिखिला ହେଇଟା ଆଇଛି ଏଥିରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଣିର ଗାଧିର ସତରେ ଭାସି ଯାଉଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଭାସି ଯାଉଛି ଏଇ ଲଟାକୁ ଧରି ଓହଳିଛି आपण मैंने देखिले ये हूँ खुलुड़ी वाटरफॉल देखो ऊपर पानी पड़ुची पानी बहुत भी ठंडा अच्छे एक्चुअली आम आसला बेलू संध्या हो गला अलरेडी टाइम 4:30 खंडे हो गला तेणु सूर्य भी टे बुड़ी गले पानी बहुत ठंडा हो गला भितर को भी जाई होनी कि बहुत बढ़िया जगह एनवायरनमेंट बहुत बढ़िया जदि आप चाहते ये जगह को आराम से आसीपारे आसिकी ए नेचर एंजॉय करें आपड़ किसी असुविधा नहीं बहुत भल रोड भी किसी खराब नहीं भल कम्युनिकेशन अच्छी पालहड़ा टू 20-25 किलोमीटर भितर आपन को ए जगह पाइबे सबुठ भल जिनस एठिकार एनवायरनमेंट बहुत बढ़िया चारिकड़े ग्रीनरी उपरे पानी ऊपर पड़ुची देखो आपण एठी आसी आराम रे एंजॉय करें आपण तो सुंदर भाव में पानी साउंड टाटू खाली फील करतु आपण मैंने तो देखिले फास्ट आमे जाइथिलु सान चिलिका तापर सेठू आमे आसिलु एठिकी खुलुड़ी वाटरफॉल तो आज ऑलरेडी भी टाइम हो गला संध्या हो गला आमको एबे एठू रिटर्न करने को पड़ो तो बाटे देखुची जदि किसी भल जिनस है मुझे आपको देखी ना डायरेक्ट मुझे आपण सहित ढेंकानाल कथा हेबी आम टूर केते कौन है टोटल केते किलोमीटर है से डिटेल्स आपको कहबी जदि आपको आम ये वीडियो भल लगिला तो आम चैनल को सब्सक्राइब करूँ आउ ए वीडियो को बहुत मात्रा में शेयर भी करूँ सांग जगह केमती लगिला टीआड़ ना के जगह केमती लगिला कह से ऊपर को चढ़ला पहला पहला आस्ते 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 कौन करे मन खुशी खुशी हो ना अच्छी अच्छी समस्या कौन समेत मो पछ पछ चल तमें टिके आगुआ पड़ानी धन्य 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 कौन कौन ता तो धर तुम अरे दुलू डाकुच तते जानी गई तो हम जाऊ तू रुआ रुआ